हेलो नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल इन्फॉर्मेशन बाय अनिल। प्यारे दोस्तों, अब आपकी तैयारी का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपके कई एग्ज़ाम अनाउंस हो चुके हैं जिनकी एग्ज़ाम डेट भी दे चुकी है। काफ़ी लंबे समय से जो इंतज़ार कर रहे थे यूपी ट्रिपल एससी के अकॉर्डिंग जो आपके एग्ज़ाम थे, तो उनकी एग्ज़ाम डेट अब फिक्स हो चुकी है यूपी ट्रिपल एससी के अकॉर्डिंग। यूपी ट्रिपल एससी के अकॉर्डिंग जो आपके कई एग्ज़ाम थे, जैसे कि 1262 की आपकी टाइपिंग थी, 1262 की टाइपिंग आपकी रुकी हुई थी, तो टाइपिंग आपकी फ़िक्स हो गई है 19 दिसंबर। जी हाँ दोस्तों, जिन बच्चों की टाइपिंग में अभी किसी भी प्रकार की समस्या आ रही है तो वो प्रैक्टिस करें, क्योंकि उसके पास अब मात्र 30 से 35 दिन ही बच रहे हैं, 35 से 37 दिन। तो अच्छे से प्रैक्टिस करके वो अपनी चले, तभी अब वो स्कोर अच्छा कर पाएंगे, क्योंकि उसमें इंग्लिश की जो टाइपिंग है आपकी 30 वर्ड प्रति मिनट है और हिंदी की जो टाइपिंग है आपकी वो 25 वर्ड प्रति मिनट है। सो प्यारे दोस्तों, अब एक ज़बरदस्त स्ट्रेटजी के साथ में आपको अपनी तैयारी को अच्छा करना होगा, अपनी टाइपिंग को अच्छा करना होगा। और कुछ एग्ज़ाम्स भी आपके अनाउंस हो चुके हैं जो एक आपका 5/1/2025 में है और 5/1/2025 में आपके दो एग्ज़ाम हैं। एक तो ऑडिटर का है, ऑडिटर जिसमें 530 वैकेंसी हैं, और आपका एक डेंटिस्ट संबंधी है। तो दो एग्ज़ाम ये हैं आपके, एक ही डेट में दो एग्ज़ाम हैं। उसके बाद एक एग्ज़ाम आपका 15 दिसंबर को है, एक एग्ज़ाम आपका 15 दिसंबर को है। तो इसमें 5 नोटिफिकेशन आए हैं। इसमें आपके 3 एग्ज़ाम हैं, एक टाइपिंग है दोस्तों। तो अब एक ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी के साथ में आपको अपनी तैयारी को लेकर के चलना है, क्योंकि अब वो समय आपका नहीं रहा कि आप किसी भी प्रकार से किसी चीज़ का वेट करें। तो अच्छे से अपनी तैयारी को लेकर के चलें। सो दोस्तों, अब आज के जो नए क्वेश्चंस हैं उसके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। जो एनटीपीसी संबंधी जो भी आपके नेक्स्ट एग्ज़ाम है, जैसे कि यूपी ट्रिपल एससी के अकॉर्डिंग, यूपी ट्रिपल एससी के अकॉर्डिंग है 5512 जो पोस्ट है आपकी, उसके लिए भी बहुत जल्दी डेट आने वाली है 5512 के लिए। और एक वीपीओ के लिए भी आपकी बहुत जल्दी डेट अनाउंस होने वाली है, डेट अनाउंस। और उसमें दोस्तों समय आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। आयोग ने पहले ही कह दिया था कि हम बहुत कम समय आपको देंगे जब भी हम डेट अनाउंस करेंगे। तो अब देख लो, आपको केवल एक ही महीना इसमें मिल गया है, एक ही महीना मिल रहा है मात्र। तो इतना समय ज़्यादा नहीं है, तो अपनी तैयारी को पहले ही अच्छा करके चलिए अपनी, ताकि आपको बाद में पछताना ना पड़े। तो उस चीज़ का आपको वेट नहीं करना कि एग्ज़ाम आपको बोर्ड आपको एक अच्छा समय देगा, तो उसमें बिल्कुल भी आपको समय नहीं मिलेगा। 5512 की जो पोस्ट है इसमें, उसका जो सिलेबस है 5512 का, इसमें 30 क्वेश्चन हिंदी के हैं। जो अधिकतर जितने भी स्टेट के एग्ज़ाम्स हैं, जैसे कि आपका वीपीओ का होगा, इसमें भी हिंदी है। लेखपाल हो गया आपका, उसमें भी हिंदी आएगी दोस्तों। नेक्स्ट भी आपका लेखपाल आने वाला है, एक भर्ती आपकी पूरी भी हो चुकी है। और जैसे कि आपका हाई कोर्ट का एग्ज़ाम है, उसमें भी हिंदी है। तो आप हिंदी को अच्छे से कवर कीजिए। और हिंदी के एग्ज़ाम्स भी बहुत हैं, उसमें 30 क्वेश्चन आपके हिंदी के आने वाले हैं। 15 क्वेश्चन रीजनिंग से होंगे, 15 क्वेश्चन आपके रीजनिंग से होंगे। उसके बाद 20 क्वेश्चन आपके जीएस से होंगे, 20 क्वेश्चन जीएस से होंगे। जूनियर असिस्टेंट की बात कर रहे हैं, 30, 50, 65। उसके बाद इसमें आपका कंप्यूटर होगा, 15 क्वेश्चन कंप्यूटर। यहाँ दोबारा से लिख देता हूँ मैं, 5512 पोस्ट। बाबू बनने वाले हैं आप इसमें प्यारे दोस्तों, बाबू की पोस्ट है आपकी, बाबू की पोस्ट, क्लर्क।
जो टॉप पोस्ट है आपकी, ये टॉप, तो इसमें हिंदी होंगे 30 क्वेश्चन, 20 क्वेश्चन जीएस, 20 क्वेश्चन यूपी स्पेशल, 15 क्वेश्चन कंप्यूटर, 15 क्वेश्चन रीजनिंग। तो ये आपका सिलेबस है प्यारे दोस्तों। इसमें 100 क्वेश्चन होंगे और 100 ही अंक होंगे, 100 क्वेश्चन 100 मार्क। सो दोस्तों अब वो इंतज़ार करने का समय नहीं बिल्कुल आपके पास में, या आप इंतज़ार अब भी करते रहें। अपनी तैयारी को अच्छा लेवल दीजिए और तैयारी के साथ में अपनी नोट्स भी बनाइए, ताकि एग्ज़ाम के टाइम आपको पछताना ना पड़े कि मेरे पास में बहुत कम समय रह गया है, अब मैं तैयारी कैसे करूं। तो अभी से तैयारी में लग जाइए, क्योंकि इनके एग्ज़ाम अब बहुत ही जल्द होने वाले हैं। सो कल कुछ क्वेश्चन हमने डिस्कस किए थे, आज एक बार फिर से डिस्कस हम करते हैं उन क्वेश्चनों को। देखते हैं दोस्तों, कल जैसे कि आपको क्वेश्चन बताए थे, भारत से सटे देशों की संख्या, 9 देशों की संख्या है, जैसे कि पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, नेपाल, भूटान, चीन, श्रीलंका, मालदीव, बांग्लादेश, पाकिस्तान, 1 2 3 4 5 6 7 8, बांग्लादेश और म्यांमार, ये 9 देश थे प्यारे दोस्तों जो भारत से सटे हुए हैं। इनमें जो सबसे ज़्यादा सीमा जिसकी लगती है वो बांग्लादेश की है, 4000 प्लस इसमें है, ये आपकी 4096 किलोमीटर। और जो सबसे कम जिसकी सीमा लगती है वो अफ़गानिस्तान है, 106 किलोमीटर। तो ये अपने आप में बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया भी क्वेश्चन है, तो आप इसको एक बार रिपीट कीजिए। उसके बाद आपकी पाकिस्तान से सटे भारतीय राज्य, ये सभी में क्वेश्चन है दोस्तों जो बहुत बार पूछे गए हैं और आने वाले एग्ज़ाम में भी डेफिनेटली आपको कहीं ना कहीं देखने को मिलने वाले हैं। बिल्कुल आपको इनका रिपीट करना, आपको बार बार रिपीट के क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि बार बार ये पूछे जाते हैं। आप लास्ट प्रीवियस एग्ज़ाम उठा करके देखिए, बहुत बार क्वेश्चन आ चुके हैं। तो पाकिस्तान से सटे हुए जो राज्य हैं आपके, राजस्थान, 5 राज्य हैं, क्वेश्चन संख्या भी इसमें पूछ ली जाती है, राजस्थान और गुजरात, जम्मू कश्मीर, पंजाब और आपका 31 अक्टूबर 2019 से लद्दाख। जी हाँ दोस्तों, 31 अक्टूबर 2019 से लद्दाख भी इसकी सीमा से लगा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आपका भारत और पाकिस्तान के मध्य जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है, भारत और पाकिस्तान के मध्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा रेड क्लिक, भारत व पाकिस्तान के मध्य अंतर्राष्ट्रीय जो रेखा है रेड क्लिक। उसके बाद आपकी भारत और अफगानिस्तान के मध्य जो रेखा है प्यारे दोस्तों, भारत और अफगानिस्तान के मध्य ट्यूरन,
ड्यूरंड रेखा भारत अफगानिस्तान, भारत व अफगानिस्तान, अफगानिस्तान। नेक्स्ट है आपका भारत और अफगानिस्तान, मैकमोहन रेखा, मैकमोहन और मैगिनॉट, मैगिनॉट। मैकमोहन रेखा भारत व चीन, भारत और चीन के मध्य, और मैगिनॉट फ्रांस, फ्रांस व जापान, फ्रांस व जर्मनी के मध्य, सॉरी, फ्रांस व जर्मनी के मध्य में। फ्रांस व जर्मनी। जर्मनी, फ्रांस व जर्मनी के मध्य। एक बार फिर इसका रिवाइज करते हैं दोस्तों। जैसे कि आपको पहला क्वेश्चन भारत पाकिस्तान के बीच, इंडिया व पाकिस्तान के बीच रेड क्लिक, और भारत इंडिया व अफगानिस्तान के बीच ड्यूरंड, इंडिया व चाइना के बीच, इंडिया व चीन के बीच, इंडिया व चीन के बीच मैकमोहन, उसके बाद जर्मनी फ्रांस, जर्मनी व फ्रांस, जर्मनी फ्रांस के बीच में जो आपकी रेखा है मैगिनॉट। तो ये क्वेश्चन प्यारे दोस्तों आपके ज़बरदस्त क्वेश्चन है, और ये नेक्स्ट एग्ज़ाम में आपको कहीं ना कहीं बिल्कुल मिलने वाले हैं। तो आप इनको रिवाइज ज़रूर कीजिए, कंटिन्यूटी बना करके रखिए, कंटिन्यू रिवाइज करते रहिए, तभी आपको इनका कुछ बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज़ नथिंग। किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्यारे दोस्तों एक अच्छी तैयारी हमारी होनी बहुत ज़रूरी है। बिना तैयारी के हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे। तो अपने आप को मेंटेन रखिए, विद मोटिवेशंस के साथ में तैयारी करते रहिए, सेल्फ टॉकिंग रखिए, इधर उधर की बातों पर बिल्कुल भी ध्यान आपको नहीं देना है, और कंटिन्यूटी के साथ में आपको तैयारी करनी है। चैनल पे कंटिन्यू जुड़े रहिए, डेली आपको वीडियो मिल रही है फ्री ऑफ कॉस्ट है प्यारे दोस्तों, कोई खर्च आपको इसमें नहीं करना पड़ रहा है, और लेकिन डेली आपको वीडियो वॉचिंग करनी है। 10 से 15 क्वेश्चन जितने भी जीएस संबंधी या जूनियर असिस्टेंट संबंधी, और ये आपके नेक्स्ट एग्ज़ाम बीयूपी SSC के अकॉर्डिंग अभी आने वाले हैं, जैसे कि लेखपाल आपका बहुत जल्द ही देखने को मिल सकता है। तो ऐसे बहुत से एग्ज़ाम है प्यारे दोस्तों, NTPC हो गया आपका, हो गया 10+2 रेलवे का हो गया आपका, ALP टेक्नीशियन हो गया, तो भी बहुत एग्ज़ाम हमारे पास में है। तो डेली आप वीडियो को वॉचिंग कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बच्चों को अधिक से अधिक शेयर करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे तो हम आपको एक अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू।